अरे मूर्ख, जब बूढ़े माँ बाप को रात में खांसी आती है तो बहू और बेटे कहते हैं रात भर खास खास कर हमारी नींद खराब कर दी, तू मर क्यों नहीं जाता? अरे मूर्ख, तू तो भूल गया कि वही माँ तेरी हर रोने की आवाज पे न जाने कितनी रातें जागकर तेरी पीठ को सहलाती रही और बाप ने तुझे कंधे पर रखकर सुलाया था, और आज उसी माँ बाप को तू मौत की दुआ देता है। धिक्कार है ऐसे बेट पर जो जन्म तो लेते हैं पर माँ बाप को बोझ